जंगल में एक फूल था जो रात को जलने लगता था। सब जानवर डरते थे, पर तोते ने हिम्मत की और उस फूल के पास गया। उसने देखा कि वो असली आग नहीं, बल्कि चमकते कीड़े थे जो पंख फैलाकर उड़ते थे। तोते ने सबको बताया कि डर सिर्फ अंधेरे में दिखता है। फिर एक दिन एक माली आता और उस फूल को तोड़ लेता है। तोता ये देखकर रोने लगती। फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।